काय करणार का तू? मी कुठे उभा आहे? त्या बाजूला उभा होतो मी. अरे पूरा बन है रे, तुम लोग भी ना. मैं क्या करूंगा, ये सब ले रहे हैं. चलो उधर चलो. थैंक यू मैम. भाई मोबाइल मोबाइल सचिन लैब सेंटर सेंटर लुक एक मिनट. अरे तुला नाही बोलते स्टेज पर बुलाने वाली हूँ मिस्टर भूषण पटेल को. जोरदार तालियां हो जाए फॉर मिस्टर भूषण पटेल. उसी के साथ में मैं बुलाना चाहूंगी यहां पर. It's on. Yeah. Hello people. I guys can't see a thing here. You're going to have a problem, guys. Can't see anyone. Hi guys. Hello. बिल्कुल, मैं उसी के साथ मैं चाहती हूँ कि हमारी पूरी टीम यहाँ पर हमें ज्वाइन कर ले. एंड देन आई हैव क्वाइट अ फ्यू क्वेश्चंस एक्चुअली. सो उसी के साथ मैं बॉलीवुड के बिग गन. आई डू आई हैव अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस. आई एम क्वाइट अ क्वेश्चनेबल चाइल्ड. नो दैट डजंट मेक सेंस. ऑलराइट, सो द बिग गन ऑफ बॉलीवुड एंड द हेड हॉन्चो ऑब्वियसली ऑफ दिस फिल्म, लेट मी कॉल ऑन स्टेज मिस्टर सचिन जोशी. उसी के साथ द हॉट, the happening, the gorgeous, the stunning Nargis Bagri. no, aap hi ko bula rahi hu main agla. Again bolu, the hot, the happening, the gorgeous, the stunning.
stunning, no, of course, the very handsome, the dashing Vivaan Bhatena on stage. Thank you so much, all you lovely people, for joining me on stage. First of all, we are also waiting for Ali. The moment he comes in, I'll ask him also to join us. So the film is actually releasing on the 11th, and we are waiting for the release on the 11th of January. So no, I think there's a little correction. Oh, is it? Yeah, the film was releasing on 11th, and now there's a change of date. The film has been postponed for 3 weeks on 1st of February. But the reason I would like the director, the creative guy, I think he's the best man to answer the question. Sir, please. Thank you. Yeah, well, we had to, I wouldn't say unfortunately, we had to postpone the release by 3 weeks. We have decided to. Because, to put it in a word, the VFX. You see, the VFX that we are trying to, achieve in this film are top class. I mean, there's something that the Hindi audiences would never have seen till now. I promise you that. And to trying to achieve that is a little time consuming. We didn't want to get into the release haphazardly and with something that is not up to the mark or something that we are not satisfied with. Sachin and me both were not. We were sure that we didn't want to release the film. Ali, you have to come up first. No, all right. Come up first. Ali has been on stage. Yeah. Hi. Nice to see you again. Good. So, to coming back to where I was, that because the VFX, we need the VFX to be top class, and we didn't want to release anything that is not up to the mark or something that we are not satisfied with. And hence, I requested Sachin that we might just still take time. We might have, you know, it's miscalculated the time that's taking, the VFX is taking. So Sachin was very gracious, and we have hence postponed it by 3 weeks. And that's it. So it's 1st of Feb now. It's not the 11th of Jan. All right. So actual release date of the film Amavas is now 1st of February 2019. Please remember that. Bhushan ji, aap baat kar hi rahe the, to main aapse abhi puchna chahungi ki aapka ye lagao lekin horror film se kya hai? Matlab humse puche to hum to dur bhagte hain aisi sab stories se. But aapko kya khichta hai? Bhoot khichte. Bhoot khichte hain aapko? Mujhe darna aur darana acha lagta hai. Aur ab kya karun? Ye dekho wahan khadi hai, mujhe dekh rahi hai. Bhoot. Yeah, I have been fortunate. Like my first film, when Vikram Bhatt, my friend, he gave me my first film, 1920 Evil Returns. I had never shot horror before that. And I was skeptical because horror is very difficult. It's difficult to scare people, though I'm told that I scare people very easily, but that's me personally. But it's difficult to scare people on screen. But 1920 did well. Evil Returns did well. Ekta gave me Ragini MMS2, which did better. And so, and Alone after that, which also did very well. You missed Alone this time. Oh, yes. well, it's been the audience and the industry expect horror from me, and so be it. But it's not that I don't have any other stories to tell. I have many other stories, and hopefully one day I will make something which is non-horror also. Okay. But till now, yes, this is my fourth horror film in succession. चलिए मैं तो कहती हूँ कि आपको हॉरर ही बनाना चाहिए बिकॉज एज यू सेड पीपल आर लविंग इट. सचिन आपसे भी मैं पूछना चाहूँगी, इफ आई एम नॉट रॉन्ग दिस इज योर फर्स्ट हॉरर फिल्म जिसमें आप एकदम पूरी तरह से इस जॉनर में घुस रहे हैं, एंड आई ऑल्सो हर्ड दैट यू एक्चुअली शॉट एट लोकेशंस विच वर क्वाइट हॉन्टेड, या फिर -2 degrees में शूट करना वैसे ही लगता है कि भूत. -15 खुद भूत नहीं बन गए आप ऐसे शूट करते हुए? तो कोई भी भूत बन जाएगा. एग्जैक्टली. वेल यस, इट इज माय फर्स्ट हॉरर फिल्म, एंड मैं हमेशा एक्सपेरिमेंट करता हूँ. पहले मैंने एक्शन किया, फिर उसके बाद ड्रामा, सटायर, कॉमेडी किया जी, फिर एक्शन किया. सी, हॉरर इज समथिंग दैट आई ऑलवेज एंजॉयड. मेरा ये सबसे फेवरेट जॉनर है, टू बी ऑनेस्ट. लोगों को पता नहीं है, बट समथिंग दैट आई रियली एंजॉय, यू नो, आई एम एन एविड फॉलोअर ऑफ हॉरर फिल्म्स. तो मुझे जब यू नो भूषण से बात हुई, पहले भी हमारी काफ़ी दफ़े बात हुई कि लेट्स डू समथिंग टुगेदर, बट जब इस आइडिया पर डिस्कस हुआ, विक्रम was in between and he said ke ek anokha idea hai, something new, something completely different, horror mein nahi hai, cliche nahi hai. To maine bola chalo dekhte hain, and the moment me and Bhushan spoke, I think less than 3 minutes it took to finalize this movie. Wow. And that's how the journey began.
सी हॉरर फिल्मों में मैंने जो नोटिस किया है अभी तक के हिंदुस्तान में या कहीं पे भी वर्ल्ड में क्लीशे हॉरर फिल्म्स बनती है बट उनका प्रेजेंटेशन उनका स्क्रीन प्ले एक कहानी होनी बहुत ज़रूरी होती है जो इस फिल्म में मुझे दिखी है और ख़ास करके इस पर तवज्जो दिया है भूषण ने कि एक हॉरर फिल्म बनाए ज़रूरी नहीं है कि हटके बनाने का कोई प्रयास किया है द पॉइंट वॉज ऑलवेज अबाउट टू मेक अ गुड हॉरर फिल्म विद अ ग्रेट सब्जेक्ट ग्रेट स्टोरी लाइन ग्रेट स्क्रीन प्ले एंड हाउ टू क्रिएट द स्टार्टल इफेक्ट्स इन द राइट प्लेसेस मतलब ऑडियंस विल बी इन ट्रेमेंडस इंट्रीग के कब क्या हो रहा है दैट इज़ वॉट अमावस इज ऑल अबाउट मैं कहती हूँ कि आपको ऑडियंस को खड़े रखना चाहिए अपनी फिल्म के दौरान क्योंकि बैठ तो वैसे भी नहीं पाएंगे द मोमेंट दिल से दिल स्टार्ट जंपिंग द आइडिया इज टू मेक अ एज ऑफ द थ्री यू नो एज ऑफ द सीट थ्रिलर हॉरर एंड दैट्स व्हाट अमावस इज एब्सोल्युटली एंड आई थिंक ट्रेलर ने काफी कुछ दिखा दिया हमें ऑलरेडी नरगिस आई वॉज वेटिंग टू जस्ट से दिस टू यू वी मिस्ड यू लंबे समय के बाद आप यहाँ पर आई हैं एंड लेट मी टेल ऑल द मीडिया मेंबर्स कि आप एक्चुअली लंदन से सिर्फ इस फिल्म के प्रमोशन के लिए यहाँ पर आज ही सुबह आई हैं सो फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच कैसी हैं आप I'm good. It's so nice that you missed me. Thank you. We really missed you with all our heart. क्या सोचना है आपका इस फिल्म के बारे में How dear is it to you? How close to your heart is this film? Because आप काफी एक ब्रेक के बाद आ रही हैं सो what are you feeling? Well, first off, horror is my favorite genre of film. I've watched like every horror film and my friends think I'm crazy because I never get scared. Yeah. But I will say when you gave me this opportunity to do this film, I was so excited because it was like a dream come true. You know, you love watching horror, but to be in it is something totally different. And I was so excited because I kind of get scared when I watch horror, but not really that much since I watch it so much. So I was like, oh, okay, what is it going to be like being in one? Well, let me tell you, I got scared. And it was good. So I can't wait for everyone to see it. Yeah, she scared us a lot. But I scared you a lot too. No, but you should have seen her face when I was narrating the film to her. She was listening to me as if and she was completely gobsmacked. She loved the film and that's why... The moment I finished narrating, she was on board. I remember, I was so into it. Yeah. I was like, oh my God, yeah. Yeah, she was amazing. Wow. She anyway mentioned that she doesn't feel scared, and she's scared, it means something. Haan. क्या बात है विवान एक सवाल जो कि मुझे पता है कि आप लोगों को तैयार होना चाहिए मीडिया भी सबसे यही पूछने वाली है कि जब आप ऐसी एक फिल्म शूट कर रहे थे तो क्या आपके साथ में सच में भी ऐसे कोई इंसिडेंट हुए विच यू नो जस्ट लेफ्ट यू लाइक यू नो स्पेल बाउंड लाइक ओ माय गॉड लाइक दिस कैन हैपन हम गोरिंग का असल में शूट कर रहे थे और वहाँ पर जो लेडी गोरिंग है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है अच्छा. क्योंकि जो हमारी रूम थी आई थिंक वी गॉट जॉइनिंग रूम्स एंड वहाँ से थ्रू एंड थ्रू द रूम एक एलिवेटर था जिसको आई डेंट नो दैट देयर वाज एन एलिवेटर एंड सडनली आई सी कि कोई ऊपर जा रहा है इट लुक्स लाइक समबडी इज फ्लोटिंग बिकॉज कांच की एलिवेटर है और एक बुड्ढी नहीं बोलना चाहिए एल्डरली लेडी जा रही है ऊपर और विथ लाइक टू डॉग्स लाइक दिस स्ट्रेट अप इट्स क्वाइट स्केयर yeah she's very white and suddenly she would like come into the room and like oh this pillow is very expensive please hide it and like that kind of thing so it was quite funny because we'd be doing late night shoot kar rahe honge obviously nights and sari and you know sometimes you're like just waiting in the room and suddenly one old lady is walked into the room and she's changing the sheets or doing something suddenly randomly to kafi daravna tha Wow. Okay. Many more such stories. आप लोग याद करके रखिए बिकॉज ये तो निकलने ही वाला है अभी आने वाले कुछ समय में बट थैंक यू सो मच फॉर दैट अली लास्टली मैं आपसे पूछना चाहती हूँ भाई हम सब लोग आपको देखते हैं इन दिस यू नो कॉमिक कैरेक्टर विच ऑब्वियसली यू हैव एस्ड ऑन इंडियन टेलीविजन एकाएक हॉरर फिल्म में आना ये कैसे किया आपने आप करना चाहते थे अभी इस बार या फिर भूषण जी ने आपको कन्विंस किया कैसे किया दिस मैन इज रिस्पॉन्सिबल इज माई फ्रेंड ओल्ड फ्रेंड या I can say because he's got white hair now. No, that's just for the effect. No, मुझे दो तीन लालच थी ये फिल्म करने के लिए एक तो definitely भूषण okay we go long ago how long ago God knows how long ago and I tried male characters when I was not old no yeah I tried male characters female characters also तो इस बार लगा था भूत वूत का कुछ देगा मुझे तो वैसा तो नहीं हुआ एंड ये जॉनर जैसे सब कह रहे हैं हम हमेशा देखते मतलब बचपन से एक बोलते हैं ना डरते सब है लेकिन देखते सब है पर इसमें काम करने का एक अलग ही मज़ा है इसका एक लालच है बचपन से हम जो जो फिल्में देखते थे मुझे भी ऐसे लगा था
मेरे भी कुछ ऐसे सीन्स होंगे स्विमिंग पूल में पानी में नहा रहा हूँ तो अचानक लाल पानी आ रहा है, ऐसा कुछ नहीं हुआ। नहाते हुए देखने किसी को इंटरेस्ट नहीं है। तो वैसा कुछ भी नहीं हुआ। ही गिव मी अ वेरी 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 इंटरेस्टिंग कैरेक्टर एंड ट्रस्ट मी उसको करने में भी बहुत मजा आया। मैं इतना डरता नहीं हूँ फ्रेंकली, मतलब ये सब चीज़ों से कहते ना कि ये जहन में अगर आपके आ गया तो आप यहाँ खड़े खड़े भी डर सकते हो। बिल्कुल। अगर नहीं आया तो नहीं आया। पर जो लोकेशन इन्होंने ढूंढा था जहाँ ले गए थे ये, वो जो कैसल था वो गोरिंग, गोरिंग। हाँ वो पता नहीं कहाँ, एक तो मतलब लंदन ले गए, लंदन जा रहे, लंदन जा रहे, वहाँ से भी ऐसे ढाई तीन मतलब घंटे दूर हम कहाँ ब्राइटलिन के जहाँ पे भी जहाँ थे वो कैसल बहुत ही डरावना था बिल्कुल। उसमें एक बुड्ढी रहती थी और उसके हाँ दो बेटे, ऐसा मैंने सुना, बेटे को कभी नहीं देखा मैं। आप एक बुड्ढी आती थी बिल्कुल सफ़ेद बाल में, पता नहीं सफ़ेद बाल का क्या ऑब्सेशन है, उनके भी आते थे, उनका एक कुत्ता था जो कुत्ते को लात मारो ना तो लंदन से ईस्ट लंदन वेस्ट लंदन कहीं भी पहुँच जाए, इतना छोटा सा उनका वो एक डॉग था वो। एंड उसको और किसी चीज़ से नहीं है, एज ही सेड मतलब राइटली ही सेड कि उसको सिर्फ शी वॉज अब्सेस्ड विद हर एंटिक्स, उससे भी पुराने एंटिक्स उसके पास पड़े थे। यू नो हाउ ओल्ड इज दिस, गेट अप, डोंट सिट ऑन द शीट, ये वो बस पूरे हम जितने दिन मैं वहाँ था वो उठा लेती थी, फिर सचिन को देखते थे, सचिन ऐसे करता था तो हम भी ऐसे रुक के चुप हो जाते थे। एंड एक्चुअली वो आप जब फिल्म देखोगे तो उसमें आपको पता चलेगा इतना उसमें ऐसा बंगला उन्होंने ऐसे जगह लोकेशन इन्होंने फाइनलाइज किया था जहाँ लाइटिंग की भी जरूरत नहीं थी। अच्छा। और मतलब वो जो पैसेजेस उसके थे रूम्स के बीच में, एक सीन इनको शूट करना था ठंड में ले गए थे -2 एंड फर्स्ट टाइम मैंने ऐसा कुछ वहाँ पर पढ़ता था कि एक्चुअल आपके जो मोबाइल पे जब आप टेम्परेचर देखते हो तो -2 विद द फील ऑफ -7 मतलब है ना -3 रियल फील, वैसे जैसे हम लोग यहाँ रहते हैं -31 विद द फील ऑफ 45 +45 तो वहाँ था वो -2 विद फील ऑफ -11 ऐसे। तो इनको सिर्फ एक कैंडल मूव हो रहा है ऐसे एक्सटीरियर से शूट करना था एंड जो बच्चे एडीज थे वो बोले कि सर अभी पूरा लाइट ऑफ करना है अंदर का, तो यू वॉन्ट टू कम आउट और यू वॉन्ट टू सेट इन साइड। तो मैं बोला यार बाहर तो बहुत ठंड है, मैं यही बैठता आराम से रूम के अंदर ही। एंड बोले मूवमेंट कुछ मत करना एंड एक बंदा खाली कैंडल ले जा रहे। ट्रस्ट मी वो सारा मतलब उन्होंने कैसल को अंदर से इंटीरियर को पूरा डार्क कर दिया था एंड पता है कि लोग बैठे हुए फिर भी आई कुडंट सिट देयर फॉर 30 सेकेंड ऑल्सो। माई गॉड। हाँ जबकि हम एक्टर हैं, हमको पता है कुछ नहीं है ये, पर इतना तो जो परफॉर्मेंस आपको देखोगे स्क्रीन पे वो एक्चुअल रियल है क्योंकि वो लोकेशन भी एक्चुअली हॉन्टेड है। लोकेशन भी अच्छा, अभी बता रहे हैं अभी बता सच्ची कैसल गोरिंग एक्चुअली एक हॉन्टेड लोकेशन है। तो अमेरिका की एक कंपनी ने जो इसको रिसर्च करती है उन्होंने भी रिसर्च किया और इस लोकेशन को आइडेंटिफाई किया एज अ हॉन्टेड लोकेशन। इट्स ऑन YouTube, यू कैन चेक इट। चलिए ग्रेट, आई थिंक आपने इतना सब बता दिया है कि अब तो और ज्यादा क्यूरियोसिटी बढ़ रही है। अब सबको अभी बताया, पहले नहीं बताया था। विक्रम, वी नीड टू टॉक, वेयर इज द प्रोड्यूसर? सो विदाउट मच अडू आई थिंक वी शुड लेट द मीडिया आस्क अ फ्यू क्वेश्चंस। द स्टेज इज ओपन फॉर मीडिया क्वेश्चन एंड आंसर्स। सो कैन वी पास अ माइक प्लीज, लेट्स प्लीज स्टिक टू द मूवी। थैंक यू। नहीं हटा देते, हटा दीजिए। सीनियर सिटीजन। ऑल राइट, लेट्स हैव द क्वेश्चन प्लीज। भूषण जी, जी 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 आपके सामने। जी। जैसे हम हॉरर फिल्मों की बात करते हैं तो एक बड़ा ग्लोरियस पास्ट है हिंदी सिनेमा का जिसमें बहुत सारे सिनेमा का। जी जी, कौन सी ऐसी फिल्म रही है जिसने आपको डराया हो या आपको लगा हो कि इस तरह एग्जॉर्सिस्ट? जी द एग्जॉर्सिस्ट। वो मैं आई थिंक आई वाज 17 17-18 साल का था मैं जब मैंने देखी थी फिल्म, और मैंने दिन में देखी थी, सुबह सुबह देखी थी, मेरे दोस्त विक्रम भट्ट ने और मैंने साथ में देखी थी। वो भी हॉरर फिल्म बनाता है, मैं भी हॉरर फिल्म बनाता हूँ, दोनों
लेकिन हम सुबह दिन में देखने के बाद भी डर गए थे, बावजूद डर गए थे हम लोग. हमने दिन में इसलिए देखी थी ताकि डरे नहीं शायद, लेकिन फट गई थी सर, बहुत हालत ख़राब हो गई थी. तो एग्जॉसिस्ट फर्स्ट ओमेन थी डरावली, लेकिन एग्जॉसिस्ट से बहुत डर गए थे उस वक्त जी. डेफिनेटली सचिन, जाहिर सी बात है कि जिस तरह की फिल्में आपने अलग अलग तरह से री इन्वेंट किया है ख़ुद को, क्या ऐसी चीज़ है जो आप इस फिल्म से लेकर निकले हैं या देख पा रहे हैं कि आने वाले वक्त में और ज़्यादा इसमें संभावनाएं हैं या चीज़ें समझ में आ सकती हैं? वेल जैसे आप देख रहे हैं सिनेमा प्रोग्रेस कर रहा है, काफ़ी किस्म के नए नए टेक्नोलॉजीज़ फिल्मों में आ रहे हैं. मतलब पहले इतना ज़्यादा तवज्जो नहीं दिया जाता था कि आप VFX पे फोकस कीजिए या आप टेक्नोलॉजी को यूज़ कीजिए. जिस तरह हॉलीवुड में फिल्मों में यूटिलाइज़ किया जा रहा है, उसी तरह इंडिया में भी अब यूज़ किया जा रहा है. तो वो एक चीज़ मैंने एक नयापन देखा और वो इतना ज़्यादा तेज़ी से बढ़ते जा रहा है. यू नो द फिल्म्स दैट हैव डन वेरी वेल इन 2018, अगर आप देखेंगे बाहुबली है या पद्मावती है, दे आर ऑल VFX ग्रैंडियोस. मतलब जिस तरह हम सुपर हीरो की फिल्में अमेरिका में देखते थे, उस लाइक आई मीन उस तरह की, उस कैलिबर की फिल्में आज इंडिया में बन रही है. सो दैट इज़ अ ग्रेट ट्रांसफॉर्मेशन दैट आई हैव सीन एंड आई वुड लाइक टू पार्टिसिपेट इन मेकिंग फिल्म्स लाइक दैट. सो दिस वाज माय फर्स्ट इनिशिएटिव. ये मेरा पहला मौका पड़ा कि मैं टेक्नोलॉजी को सही ढंग से सिनेमा में यूज़ कर पाऊँ. नरगिस आपके सामने, कितना मिस किया इस बीच आपने भारत को और इंडियन सिनेमा को, फिल्मों को? और जैसे आपने शुरू में ही कहा कि बहुत सारी हॉरर फिल्में आप देखते हैं, आपका फेवरेट जॉनर है. तो आपकी कौन सी फेवरेट फिल्म्स हैं हॉरर जॉनर में? So first I'll say that I miss India very much and it's so nice to be back and I was super smiley and happy. I actually just landed today so I'm jet lagging. And my favorite horror film, you know, it's kind of difficult because I don't have a favorite, but I don't know. Let's say The Conjuring. Yeah, The Conjuring was good. The Haunting in Connecticut, what is it? Hill, Connecticut, Haunting, yeah. Then there was Get Out. It Follows. I mean, there's so many. And now Amavas. That's my favorite. Yeah. My question to Sachin, sir. Any memorable moments from the set you would like to share? Well, the entire experience of shooting a horror film is a memory for itself. Matlab ek aisi location pe jiske bare mein humko kuch nahi pata. एक ऐसा एक्सपीरियंस जहाँ पे अलग अलग किस्म के एक्टर्स हैं, सबका अलग अलग तरीका शूट करने का, द एंटायर कास्ट एंड क्रू शूटिंग एक्सपीरियंस. आई मीन द मोस्ट मेमोरेबल फॉर मी वुड बी द हॉरर सीक्वेंसेस. मतलब एक तो पता था कि ये जगह हॉन्टेड है, उसके बाद अगर सबको बताएंगे तो सारे डर जाएंगे, कोई काम नहीं करेगा, और खुद जानते हुए किसी और को बता नहीं सकते, वॉज इट्सेल्फ वेरी हॉरिफाइंग एक्सपीरियंस फॉर मी. But at the end, those moments, those horror sequences, मतलब जब हम लोग शूट कर रहे हैं तो वो इतना डरावना था, जब उसको एडिट पे देख रहे हैं वो इतना डरावना था, जब वो टेक्नोलॉजी या VFX के साथ आप देखोगे, इट्स अ एक्सपीरियंस दैट आई हैव नेवर सीन बिफोर. सो होल एक्सपीरियंस ऑफ शूटिंग द फिल्म वॉज अ मेमोरेबल एक्सपीरियंस. जैसे कि आपने बताया कि वो हॉन्टेड प्लेस था लोकेशन, तो शूट करने के बाद में एडिट टेबल पे कुछ दिखा आपको? वेल कोशिश बहुत की एडिटर ने देखने की, ढूंढने की, मिला नहीं ऐसा कुछ. बट यस, एक मतलब बहुत छोटी छोटी चीज़ें दिखाई दी, इन द सेंस नॉट ऑन द एडिट टेबल बट अदरवाइज वाइल शूटिंग द फिल्म. यू नो कभी अचानक ही, क्योंकि दो सेक्शन उस घर के बंद थे जहाँ पर हमको बिल्कुल अलाउड नहीं था जाना या हमको उस तरह जाना, तो एक इंट्रीक था कि एक बार जाके देखते हैं वहाँ पे उस तरफ क्या, छत पे जाके. तो मैंने एक बार ट्रायल भी किया, बट वाइल शूटिंग इन द नाइट्स व्हेन आई वाज नॉट शूटिंग, भूषण टोल्ड मी अबाउट कपल ऑफ इंसिडेंट्स दैट टुक प्लेस. मतलब सब जो शूटिंग के इक्विपमेंट्स हैं, सडनली कुछ ऑफ हो जाते थे, कुछ ऑन हो जाते थे, बट कोई रीजन नहीं होता. देयर वाज वन रूम, मतलब कोई रीजन नहीं होता था. मतलब एवरीथिंग है, सब जनरेटर में फ्यूल भरा हुआ है, टेक्नीशियंस बराबर लगे हुए हैं, सब लगे हुए हैं, बट कोई रीज़न नहीं होता था चीज़ें बंद हो जाने का.
फिर उनको स्टार्ट करो. मतलब कुछ कुछ टाइम पे गैप्स पड़ते थे शूटिंग में, नो रीज़न, फॉर नो रीज़न. तो वो एक फीलिंग हुई थी. भूषण सर, आपसे एक सवाल है. जी. ऑल दो आपने बताया कि वीएफएक्स रीज़न है रिलीज डेट चेंज करने की, लेकिन क्या एक रीज़न ये भी था कि मतलब मूवीज जैसे रंगीला राजा और एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर क्लैश हो रही थी इस मूवी के साथ में, इसीलिए डेट्स चेंज की गई? क्या है ना, देखिए अभी साल में 52 फ्राइडेज ही होते हैं और पिक्चरें तो बहुत ज़्यादा बनती, तो पिक्चरें क्लैश होना तो लाजमी है. वी वर एक्सपेक्टिंग अदर फिल्म्स टू बी टू गेट अ सोलो रिलीज ऑन अ फ्राइडे इज इम्पॉसिबल, इट्स नॉट पॉसिबल. तो ये रीज़न नहीं है ज़रा भी. अब क्या है, जैसे क्योंकि वो जो फिल्म्स हैं वो बहुत अच्छी फिल्म्स हैं, लेकिन उनका जॉनर अलग है, हमारी फिल्म का जॉनर अलग है. बात वही होगी जैसे कि एक ही दिन पे अगर टीवी पे टेनिस मैच हो और क्रिकेट मैच भी हो और फुटबॉल भी हो, तो क्रिकेट वाले क्रिकेट देखेंगे, टेनिस वाले टेनिस देखेंगे और फुटबॉल वाले फुटबॉल देखेंगे. तो ये टेंशन था ही नहीं मुझे. हॉरर वाले जब मुझे पहले दिन नहीं आते, दूसरे दिन तीसरे दिन आते, और जब आते, जब पता चलता उनको पिक्चर अच्छी है, तब भी आ जाते. तो मुझे रिलीज डेट मतलब सचिन एंड मी वर नॉट वरीड अबाउट दैट. इट वाज नॉट के मतलब ज़्यादा कंपटीशन है, कंपटीशन से डरते नहीं. कंपटीशन तो है, वो तो है, सारी अच्छी फिल्में हैं और जो फिल्में अच्छी है वो चलेगी. बट वीएफएक्स वाज द रीज़न, बिकॉज वीएफएक्स हमें श्योर था कि हमें टॉप क्लास करना है, और अगर हम लोग ही खुश नहीं थे तो हमें ये नहीं था कि हम ऐसे ही रिलीज़ कर दे, फ़ायदा नहीं था. सो 3 weeks इज नॉट अ प्रॉब्लम एंड ही वाज ग्रेशियस इनफ टू अलाउ मी टू सी एडिंग ऑन टू हिम. मतलब If I'm not mistaken, हमारा शूट तो जून मई एंड में ही ख़त्म हो चुका था. सो इट्स टेकन सच अ लॉन्ग टाइम टू रिलीज द फिल्म ओनली प्योरली बिकॉज ऑफ VFX, टेक्नोलॉजी, SFX, जो भी आप बोलोगे. पोस्ट प्रोडक्शन वॉज द मेजर रीज़न. मतलब काफ़ी दफ़ा कॉन्टम्पलेट किया, आई मीन ऑल द प्रोड्यूसर्स, एवरीबडी सैट एंड डिसाइडेड कि चलो टारगेट करते हैं. वी वर फर्स्ट अर्लियर टारगेटिंग अक्टूबर नवंबर, वो नहीं हुआ. VFX डिले है और बेटर करना है. Let's get some technicians from US, use them. Let's get some people. So, har baar jo reason raha hai, it was always VFX. I mean, is baar bhi 11th, I've said, we were very excited. Promotion, we started off putting out the trailer, teaser, everything. But same reason, again, तो हर बार जो रीजन होता है कि एक हॉरर फिल्म में हमेशा कंपैरिजन होता है, अमेरिका में हॉरर फिल्में बनती है. ऑडियो आ गया. चलो, तो जब भी कंपैरिजन होता है हॉरर फिल्म्स का, इंडियन हॉरर फिल्म्स है, ऑडियंस खास करके जब भी देखती है, यार सेम घिसपिटी, वही गाने होंगे, वही हॉरर होगा, वही भूत होगा, थोड़ा डराएगा और चला जाएगा. स्टोरी नहीं होती हॉरर फिल्मों में. अरे हॉलीवुड की वो कॉन्जरिंग को देखो, उसमें उसका इफेक्ट्स देखो, क्या रियल लग रहा था. सी ऑल दीज फैक्टर्स विच इज़ देयर इन एन ऑडियंस माइंड, दैट इज़ वॉट वी आर ट्राइंग टू चेंज विद दिस फिल्म. के इवन इंडिया कैन मेक हॉरर फिल्म. इंडिया हैज़ क्लासिक हॉरर फिल्म लाइक महल विच वर मेड इन 1960s एंड 70s. देन वी हैड रात विच वॉज डन इन द 90s. वी हैड सच ग्रेट फिल्म. दैट इज समथिंग लाइक राज, वी आर ट्राइंग टू क्रिएट with today's time of a horror film, and that is why there is no compromise to make sure it releases at the right time with the right quality. Okay, Nargis, aap se janna chahenge. Nargis, how much do you believe in supernatural powers and this Amavas ki raat and all in real life? I believe in God, so if there is God and good, then there must be hell and evil. Right? So, I believe. Sachin, सचिन, मेरा सवाल आपसे है. हाय. जब आप देखते हैं स्केरियस वीएफएक्स, और वीएफएक्स का आपने बहुत ज़्यादा जिक्र किया, लाइक नेवर सीन बिफोर, मतलब कहीं आपको ये लगता है कि जब मैं बॉलीवुड की बात करता हूँ या मैं हॉलीवुड की बात करता हूँ, स्पेशली मैं बॉलीवुड की बात करूँगी क्योंकि हिंदी सिनेमा की हम बात कर रहे हैं, क्या हम अब तक वो कर नहीं पाए हैं जो आप करने जा रहे हैं इस फिल्म के माध्यम से? क्योंकि वीएफएक्स पे आप बहुत जोर दे रहे हैं कि ऐसा कभी हुआ ही नहीं, ऐसा कभी हमने देखा ही नहीं. सी, जब मैं VFX के बारे में आपसे चर्चा कर रहा हूँ, तो इट्स अबाउट मेकिंग इट रियल, मेकिंग इट बिलीवेबल.
ये नहीं कि मैंने कुछ अलग कुछ क्रिएट कर दिया, मतलब कोई फैंटेसी क्रिएट कर दी. सो इन दिस फिल्म अमावस स्पेसिफिकली, तो जो भी हमारे सीक्वेंसेस हैं या कहानी को जो नरेशन क्रिएट किया, तो उसको बिलीवेबल करना हैज़ बीन आवर टास्क. और वो चीज़ काफ़ी शॉर्टकमिंग्स में देख रहा हूँ कि हमारी बॉलीवुड हॉरर फिल्मों में रहा है. मतलब जो हम एक्सपेक्ट करते हैं और जो दिखता है वो बहुत अलग होता है. सो दैट इज़ समथिंग दैट वी आर ट्राइंग टू मेक श्योर एंड इंश्योर कि इसमें ऐसा ना हो, इसमें वो इफेक्ट मिले, रियल बिलीवेबल हॉरर फिल्म लगे, इज़ वॉट वी आर ट्राइंग. वैसे अगर आप देखेंगे बाहुबली है या पद्मावत है, उन्होंने जो किया वीएफएक्स, आई मीन वी आर नॉट एनी शॉर्ट ऑफ मेकिंग सच बिग ग्रेट मूवीज लाइक द वे हॉलीवुड हैज एवर डन. सो वी आर एज अ कंट्री, एज सिनेमा, बॉलीवुड इज ग्रोइंग टू दैट लेवल. एंड आई थिंक आने वाले टाइमों में आप जो फिल्में देखेंगे, इट्स गोइंग टू बी एट पार ऑफ व्हाट हॉलीवुड सिनेमा इज मेकिंग. एनी मोर क्वेश्चंस? All right, so iske pehle Palak, please stay. Isse pehle ki hum photo op kare, I would like to call on stage the gorgeous voice and the gorgeous lady herself. Palak, please come on stage. Yeah, aise kaise ho sakta hai ki hum aapko bina do line gaaye jaane de. check. I would also like to call on stage Mr. Sanjeev Darshan and Mr. Aditya. Sanjeev Darshan ji, jinhone music direct kiya hai, Aditya the music arranger. Please, can we have you guys on stage? Check. So Palak, only if I could just compare and tell people ki aap zyada achhi dikhti hain ki zyada achhi gaati hain. You look as stunning as your voice and Thank the songs you, are beautiful. I think event shuru hone ke pehle for one full hour humne aapki awaaz suni hai, to ab to hum sabke zehen mein aa gayi hai, aaj hame sapne aane wale hain bhooton ke with your beautiful voice in the background, so that's going to be quite a sapna. बट सपने को हकीकत बनाते हैं. यहाँ पर दो लाइनें आपके पसंदीदा गाने की फ्रॉम द फिल्म अमावस. चेक. या कैन यू जस्ट इंक्रीज द वॉल्यूम ऑफ द माइक एंड गिव मी सम रिवर्ब प्लीज. हूएवर. या वी आर डूइंग दैट रिवर्ब. सबसे पहले तो थैंक यू सो मच. दो गाने हैं मेरी फिल्म में जो कि संजीव दर्शन जी ने कंपोज किए हैं. इतना सारा प्यार मिला है, इतने सारे मैसेजेस आते हैं सोशल मीडिया पर, सो थैंक यू हर गाने की तरह इस गाने को भी इतना सारा प्यार देने के लिए. एंड यस हियर्स धड़कन. एंड मैं चाहती हूँ संजीव जी अगर मेरा साथ दें. सांस लेने से भी ज्यादा तुम जरूरी हो गए. जी रहे थे हम अधूरे, तुमसे पूरे हो गए. मेरी धड़कन तेरी धड़कन दोनों दिलों की एक है तड़पन. मेरी धड़कन तेरी धड़कन दोनों दिलों की एक है तड़पन. My I would God, like to that wish beautiful. The whole cast and crew and Sachin sir, Narkesh ji, everybody, all the best for the film. And thank you so much, Bhushan sir, for using my voice for the song. Thank this you. This was haunting and soulful at the same time. So thank you. And iske aage main jitna bolungi wo kam lagega ab aapki awaaz ke baad. So let's have a quick photo op. Ek badhiya si photo nikalte hain. Ladies and gentlemen, that's the release date of the film Amavas now is 1st of February 2019. Let's also have Shreya Kulkarni on stage, popular today as the Bhootni of the hour, stealing away the show this evening. Hey,
Thank you so much, ladies and gentlemen, for sparing some time this evening. It was lovely meeting all of you. Until next time, main hu Rangili Ruchi. Take good care of yourself. Have a great weekend. भाई नीचे बैठ लिख सम